गाइज, क्या आप लोगों को पता है अगर ट्रेन के ड्राइवर को नींद आ जाए तो क्या होगा। लेकिन आप लोगों का मानना होगा ट्रेन का एक्सीडेंट हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होता क्योंकि ट्रेन के इंजन में विजिलेंस कंट्रोल नाम का डिवाइस लगा होता है जो ये नोटिस करता है अगर 1 मिनट के अंदर ड्राइवर ने ना ही कोई स्पीड बढ़ाई और ना ही कोई कम की और ना ही कोई हॉर्न बजाया और ना ही ब्रेक लिया, तो इनकेस 60 सेकंड के अंदर ड्राइवर के पास ऑटो विजुअल का नोटिफिकेशन आ जाता है जो ड्राइवर को एक बटन दबाकर बंद करना होता है। अगर ड्राइवर उसे बंद नहीं करता है तो ट्रेन में ऑटोमेटिकली ब्रेक लगना शुरू हो जाएगा और लगभग 1 किलोमीटर के अंदर ट्रेन अपने आप रुक जाएगी।